क्या बात है चिड़िया रानी, तुम मेरे पास क्यों आई हो? बढ़ई बढ़ई खुट्टा चीरो खुट्टे में मेरे चने का दाना, क्या खाऊं क्या पीऊं क्या लेके मैं घर जाऊं। मैं अपना जरूरी काम छोड़कर तुम्हारा चने का दाना खुट्टे से निकालने नहीं जाऊंगा। तुम यहाँ से चली जाओ। तुम मेरा चने का दाना खुट्टे से नहीं निकालोगे तो मैं जा रही हूँ राजा के पास तुम्हारी शिकायत करने के लिए। जाओ जाओ, तुम जैसी छोटी सी चिड़िया की बात कौन सुनेगा।